إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لاکھ و زیبہ ہے جس نے ہمیں رات کو پیدا فرمایا اور بے شمار درود و سلام ذات مبارکہ متحرک پر جن کا نام نامی اس نگران میں ہے مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. عزیزان ملت اسلامیہ، نوجوان دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں، آج رمضان المبارک کی 11 تاریخ ہے، 1442 ہجری ہے اور اپریل کی 23 تاریخ 2021 ہے. آج کے اس خطبہ اجتماع میں اب حضرات کی خدمت میں حالات حاضرہ سے متعلق رمضان المبارک کی اس ان بابرکت گھڑیوں میں، ساعتوں میں، جمعے کے اس مبارک دن میں اس منبر رسول سے ایک اہم پیغام، ایک اہم میسج، ایک اہم رسالہ آپ حضرات کی خدمت میں رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں اور ایک ایسے راز سے پردہ اٹھاؤں گا، اس کی نقاب کشائی کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں، جو راز اگر ہمیں اور آپ کو معلوم ہو جائے تو زندگی بڑی آسان ہے. زندگی کا جو راز ہے خوشیوں کا، میں اسی پرمسرت زندگی کے کا جو راز ہے اس سے پردہ اٹھاؤں گا ان شاء اللہ تعالی. آج میرے ارد گرد، آپ کے ارد گرد پوری دنیا کے اندر ایک کوہرام، ہر طرف موت کا خوفناک، مہیب، بھیانک سناٹا اور اس کی تاریکی پوری دنیا میں پھیلتی جاتی ہے. ہم نے نہ جانے کتنے ایسے ہیں جنہوں نے اپنے اجزاء اور اقارب کو تقریباً اس ایک سال دو سال کے اندر کھویا ہے. ہر طرف ہاہاکار مچا ہوا ہے، سوشل میڈیا کی اسکرینوں پر صرف موت کی خبروں اور تعزیت ناموں کا قبضہ جمع ہوا. سادہ دل، بھولے بھالے عوام بیچارے حیران شستر ہیں، خائف ہیں، ڈرے ہوئے ہیں، خوف زدہ ہیں، اپنی اپنی زندگیوں سے مایوس، سہمے سہمے سے لگ رہے ہیں. زندگی کو ایک بوجھ لوگوں نے سمجھا ہوا، ایسی یاس اور کروکیت کی فضا میں، ایسی ناامیدی کے ماحول میں میں امید کی ایک شمع لے کر کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور کوشش اس امید کے ساتھ کوشش کرنے کی کوشش کروں گا کہ شاید غمزدہ زندگی سے، مایوس، موت سے ڈرے ہوئے،
कोरोना के इस भयानक और खतरनाक माहौल से घबराए हुए किसी शख्स को मेरे अपने ये टूटे फूटे कलिमात हौसला दे सकें, उसके दिलों में उम्मीद की कोई शमा जला सकें, कोई रोशनी उसकी जिंदगी में मेरे कलिमात दे सकें, किसी अफसरदा लबों पर खुशी और मसरत की चमक ला सकें। आज के इस मुद्दे में मैं इस बात की कोशिश करूंगा और अपने दाता मालिक मौला आपके और हमारे रब से दरख्वास्त करूंगा कि ऐ बारे इलाहा मेरी जुबान में वो तासीर अदा फरमा जो लोगों के दिलों में खुशी और मसरत गमो अलम हुज़्न व मलाल खुशी और मसरत को बख्शने वाले मौला इस दुनिया के अंदर फिर वही मसरतें वापस कर दे, फिर वही खुशियां दे दे जिससे हम अपने दिलों को बहलाया करते थे। दोस्तों कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना, ये ऐसी हकीकत है जिसका कोई इनकार नहीं। मौत से मत घबराए, मौत से मत घबराइए, हर किस न घबराए, न मौत से डरिए, एक ना एक दिन इसे तो आना ही आना। कब तक डरो, बकरे की मां कहावत कब तक खैर मनाएगी, एक ना एक दिन बकरी के बच्चे को छुरी के नीचे तो आना ही आना। लेकिन एक बात याद रखिए कि ये जो मौत है ये वक्ते मुकर्रा पर आएगी, जो टाइम फिक्स है आपकी जिंदगी का, जिस वक्त आप अपने जब भी माँ शिकमे मादर में थे, जब आप माँ के पेट में थे, उसी वक्त अल्लाह ने आपकी जिंदगी और मौत का वक्त टाइम मुकर्रर कर दिया। एक लम्हा न आगे न पीछे, और जब ये आ जाएगी तो डॉक्टर हो, तबीब हो, खैरखा हो, आइज़ा हो, रिश्तेदार हो, बीवी हो, बच्चे हो, कोई चीखते रह जाएंगे, चिल्लाते रह जाएंगे, कोई इस मौत को रोक सकता और ना ही आपको कोई बचा सकता, ना कोई दवा, ना कोई हॉस्पिटल, ना कोई समंदर, ना कोई आसमान, ना कोई जमीन, ना कोई बड़ा, ना कोई बादशाह, ना कोई राजा, ना कोई प्रजा, ना कोई वजीर, ना कोई मिनिस्टर, कोई भी आपको बचा नहीं सकता। और चीज जब ऐसी हो तो उससे क्या डरना, जब चीज ऐसी हो तो उससे क्या डरना, ये जिंदगी बेवफा, इससे ज्यादा मोहब्बत करो, इसे छोड़ना है, एक दिन चली जाएगी, आपको छोड़ करके ये चली जाएगी, इससे ज्यादा मोहब्बत ना करो, इससे ज्यादा प्यार ना करो, इससे ज्यादा दिल क्या लगा, किसी बेरंग बेवफा से कोई दिल लगा, हर किस इन्नमल हयात दुनिया लहू व लहु, अल्लाह ने बोला है दुनिया की जिंदगी इसका राज क्या है, इसकी हकीकत क्या है, लहू लहु खेल तमाशा, एक मेला है ये जिंदगी, मेला, मेले में कोई घर नहीं बनाता जाता, मेले में कोई जाके बैठता नहीं, मेले में कोई जाके जिंदगी भर के लिए मेला नहीं होता, चंद घड़ियों का मेला होता है, उसके बाद तमाशा खत्म हो जाता है, मदारी जब तक तमाशा दिखाता है उस वक्त तक तक के यही जिंदगी है। बल तुज़िरून हयात दुनिया वल आखिरत अल्लाह खैरुह, अब दुनिया की जिंदगी को तुमने तरजीह दे रखा है, दुनिया की जिंदगी से अपने जिलों को दिलों में भी सार बैठा रखा, हालांकि तुम्हारे लिए आखिरत की जिंदगी सबसे बेहतरीन और दायम हमेशा रहने वाली। एक इस्लाम ने एक तसव्वुर नजरिया नहीं, तसव्वुर और नजरिए गलत होते हैं, ख्याल बाकी भी होते हैं, इस्लाम ने एक अकीदा दिया है, ठोस और मजबूत अकीदा, ये जिंदगी जिस जिंदगी के लिए तुम
रात मेहनत कर रहे हो, ये जिंदगी चंद दिनों की है, चंद सालों की, तुम्हारे सामने एक दूसरी जिंदगी है। अल्लाह अकबर, ये अकेला, ये क्या है? एक मोमिन का अकेला। खुश रहो और शुक्र ना करो अल्लाह का। और ये कोई ऐसा अकीदा नहीं है कि कोई लल्लू पंचू बड़े बड़े साइंटिस्ट और फलाने ढकाने आकर के इसको गलत कह दें, ना। ये अकीदा उसने दिया है जिसने खुद उस साइंटिस्ट के दिमाग और दिमाग और नजरिए दिमाग को बनाया, ये पूरी कायनात का जो अकेला बनाने वाला रब कि इस जिंदगी के बाद दूसरी जिंदगी है। الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا। मौत और जिंदगी जिसने बख्शी है उसका राज यह है कि तुमको आजमाए कि तुम्हें सबसे बेहतरीन अमल करने वाला हो। यह राज है जिंदगी, इसको समझो। यह है फलसफे हयात, यह है जिंदगी की हकीकत। अल्लाह ने कुरान करीम में खेत से इसकी तामीर की है कि किसान खेत बोता है, उसके अंदर शगोफे निकलते हैं, कोपले निकलती हैं, बड़ा होता है, मोटा होता है, ताजा होता है, लंबा होता है, फल आते हैं, फूल आते हैं, फल आते हैं, उसके बाद फिर धीरे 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 वो खेती सूखने लगती है, हरा भरा देखकर किसान की आंखों में चमक आ जाता है, दिलों में मसरत और फरहत के गुब्बारे फिर और फूल खिलने लगते हैं, और फिर दानों की लालच में फिर वो खेती धीरे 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 उसकी बालियां जो खड़ी हुई होती हैं धीरे धीरे झुकना शुरू होती हैं, खुश्क होना शुरू हो जाती हैं, पीलापन हो जाता है, फिर सूख जाती हैं, फिर उसके बाद खलास किसान उसको काट। यह है जिंदगी की हकीकत। زين للناس حب الشهرات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة। رب نے فرمایا کہ تمہارے دلوں میں سونے چاندی مال دولت آل اولاد گھوڑے سواریاں بیوی بچے اس کی محبت اور اس کی شہوت کو ڈال دیا گیا ہے, इसकी तरफ लपकते हो तुम बहुत ज्यादा। ये जिंदगी यही है। आप मुझे बताएं, खुद आप भी बताएं, न जाने हमने कितने ऐसे होंगे जिनके वालिदैन अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं, या वालिदैन में से कोई एक प्यारा हुआ होगा, दादा दादी में भी कोई प्यारा हुआ होगा, कोई जिंदा होगा, या दोनों प्यारे हो गए होंगे, पढ़ रहा था तो कोई कह नहीं सकता कि मेरे पड़दादा जिंदा है। आप ये तसलसल देख रहे हैं, आपको यकीन नहीं आ रहा कि हमें भी इसी तरह से एक दिन मरना, हम जनाजे उठाते हमें नहीं पता क्या हम किसी को अपने कंधों में लेकर चल रहे हैं, कल हमें भी लोग अपने इसी कंधों में लाद कर मट्टी के नीचे दफन करके आएंगे। बस उसी वक्त तक हमको दिल के अंदर एहसास होता है जब तक कंधे पे जनाजा होता है, या कब खोदने तक जब तक हम मट्टियों में दफन नहीं करते थे तक हमें ये एहसास रहता, उसके थोड़े दिन के बाद पलट के आते तो सब पता। जब हकीकत ये है तो फिर इस जिंदगी से क्या डरना, इस मौत से क्या डरना? बात समझ में आई है? इस जिंदगी को बनाने वाले और इस जमीन और आसमान को बनाने वाले मालिक मौला रब जिसे हम अल्लाह कहते हैं, अपने कुरान में इरशाद फरमाया, कुल ला अमलिकु लिनफ्सी दर्रन वला नफ़अन इल्ला मा शा अल्लाह। ऐ मेरे हबीब, आप इन मक्के के कुफार से जो आपसे कह रहे हैं ना कि अजाब ले आओ, अजाब ले आओ, मुझे ये कर दो, ये कर दो, बड़े हक वाले बनते हो तो ये कर दो, बड़े हक वाले, ये जो आपसे मुतालबा करते हैं, इसे कह दो कि मैं तो अपनी जात के लिए किसी नफा और नुकसान का मालिक नहीं हूं, तो तुम्हें कहां से मैं ये अजाब और सवाब और नफा और नुकसान लागे दूं? इल्ला माशा अल्लाह, मगर जितना अल्लाह को मंजूर है बस उतनी हद तक अल्लाह जो मुझे देता है नफा और नुकसान उसका मालिक हूं, बस उसके ज्यादा मालिक हूं। इनसे कह दो लिकुल उम्मतिन अजर,
हर कौम के लिए एक मुअय्यन वक्त है, हर उम्मत के लिए एक मुअय्यन वक्त है जब उनका वो मुअय्यन वक्त आ पहुंचता है। जब वो मुकर्रर वक्त आ पहुंचता है तो एक लम्हा ना आगे सरक सकता है, जा सकता है, न एक लम्हा वो पीछे सरक सकता है, एक लम्हे की भी मुद्दत नहीं मिलेगी। मौत का फरिश्ता जब पहुंचेगा एक लम्हे की भी फुर्सत नहीं मिलेगी। कहीं भी रहोगे, किसी भी हालत में रहोगे, शराब के प्याले हाथ में होंगे या जिना के अड्डों में अय्याशियां करते रहोगे या ताश के पत्तों पर अपनी जिंदगी को ज़ाया करते रहोगे, या चोरी चकारी बदमाश, जिस हाल में रहोगे उसी हाल में मौत आ जाएगी, और सुनो उसी हाल में तुम्हारे क़यामत के दिन उठाया जाएगा। सजदे की हालत में रहोगे तो उसी में उठाया, और नंगे धड़ंगे जिनाकारी के अय्याशियों के बिस्तरों पर रहोगे और वहां मौत आ गई तो उसी हालत में अल्लाह के नाम में खड़ा। सोच लो, ये है वो जिंदगी जिसके लिए आप दिन रात आपने एक कर दी है बटोरने के लिए, समेटने के लिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कुछ ये वला युअख्खिर अल्लाह नफ्सन इज़ा जा अजलुहा वल्लाहु खबीरु बिमा तअमलून। और जब किसी का वक्त आ पहुंचता है जो टाइम अल्लाह ने दिया हुआ है मरने का, तो फिर अल्लाह फरमाता है एक लम्हे की भी उसे हरगिज हरगिज मोहलत अल्लाह नहीं देता, और जो कुछ भी तुम करते हो सबसे वो बाहर है। मैं ये बात आपको क्यों समझा रहा हूं पता है, ये जिंदगी की हकीकत बता रहा हूं ताकि आपको मैं जिस जो गिफ्ट जो तोहफा आपके दिलों तक पहुंचाना चाहता हूं, आपके दिमागों में जो नूरे बसीरत और जो रोशनी देना चाहता हूं खुशियों की आपके लबों पर, वो वापस ला सकूं, वो मैं दे सकूं पूरी दुनिया। इसलिए मैं इस मौजू को आपको कह रहा हूं, कोरोना के इस जैसा कि मैंने बताया सहने सहने डरे डरे खौफजदा माहौल में मैं खुशियों की एक खुशबू आपके दरमियान बिखेरना चाह रहा हूं ताकि आप खुश गमजदा ना हो। यह अटल हकीकत है कि मौत आनी है, मरना है, और ये भी मैंने बताया कि जब टाइम आएगा जब ही मौत आएगा। अब वादा खिलाफी अल्लाह नहीं फरमाता, तो फिर क्यों अपने ब्लड प्रेशर हाई करें, क्यों शुगर हाई करें, क्यों परेशान? सोच को बदलो थोड़ा, चीज अच्छी या बुरी आपके सोच के ऊपर डिपेंड करती है। आप सड़क पर जा रहे हैं, कोई शख्स आपसे मुलाकात करता है, उसने गाली दी आपको, आपकी तौहीन की, आपका पारा चढ़ गया, आपने अपना जैसा उसकी गाली का जवाब देना दिया, आपने देना शुरू किया, अपने गुस्से का अपने इजहार करना शुरू किया, और यही नहीं बल्कि आगे बढ़कर आपने उसके उसको जैसे ही पकड़ा मारने के लिए बीच में एक शख्स आ गया और उसने कहा जिस शख्स ने आपको गाली दी है ये दिमागी तवाज़ुन इसका सही नहीं है, ये पागल है, ये क्या है, पागल है, दीवाना है। एक ही लम्हे में आपकी सोच ने करवट ली, आपके फिक्र ने में तब्दीली आई और आपके लबों पे मुस्कुराहट आई। थोड़ी देर पहले तो आपका हाल ये था कि गुस्से से आपका चेहरा सुर्ख हो चुका था, लेकिन अब जब आपको यह हकीकत मालूम हो गई कि ये बंदा पागल है, दीवाना है, बेअकल है, इसको अकल नहीं है, ये सबको गालियां देता है, तो आप बताएं क्या पहली ही हालत पे आप रहेंगे या आपके अंदर चेंजिंग पैदा करेंगे? आपकी हालत चेंज हो जाएगी, अब आएगा जब कभी उस रास्ते से गुजरेंगे और वो गाली देगा तो आप उसे ना मारेंगे, ना उसे गजबनाक होंगे, ना आपका चेहरा सुर्ख होगा, बल्कि आपके लबों पर मुस्कुराहट खिल जाएगी, उसे सलाम भी करेंगे, उसे एक दो रुपये भी दे देंगे, हंसते हुए निकल जाएंगे। आपकी सोच है, वही बंदा है, वही गाली है, लेकिन आपकी सोच के अंदर जब उलट पलट होता है तो खुशियां और मसरतें आपके दिलों में। सोच बदलो, क्यों आप कस्बे बहा रहे हो बैठ बैठ करके, जिंदगी का रोना क्यों रो रहे हो, न रो, पहुंच लो आंसू। लेकिन मैं इतना कहने की जसारत जरूर करूंगा और रखूंगा आपके खिदमत में
कि कभी भी मैदान जंग में जीत उसी की होती है जो दुश्मन के मुकाबले में असलहों से मुजैयर और आरास्ता हो मुसल्लह। उसके पास 9 असलहे हैं तो आपके पास 10 या उसका डबल। मुखालिफ हवाओं का मुकाबला वही शख्स कर सकता है जो हवा के रफ्तार और हवा के झोंके के रफ्तार से डबल या कम से कम 2-4% ज्यादा उससे अपनी रफ्तार को तेज साइकिल चलाते हुए आप चल रहे। हवा की रफ्तार 99 है, मुखालिफ हवा 99 पावर से आ रही है, आपको यकीनन 100 या 110 या 102 105 पावर इस्तेमाल करना पड़ेगा तब आप मुखालिफ हवा को क्रॉस करके आगे जा सकते। समझ में आए बात? अगर आप वो 100 पे है और आप 50 पे चल रहे हैं तो हवा तो आपको ढकेल के पीछे ही करेगी, आप तो आगे बढ़ सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह से अगर आपको जिंदगी की खुशियां चाहिए और जिंदगी से आप मजा लेना चाहते हैं, लुत्फ उठाना चाहते हैं, आइए मैं वो राज आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले तो यह है कि अपनी सोच और अपनी फिक्र की उन चीजों के अंदर तब्दीली पैदा कीजिए, जैसा कि मैंने एक मिसाल दे दी आपको आगे किया है। और दूसरी बात यह है मेरे अजीजों, खुश रहने के लिए वो असबाब और वो जराए भी हैं, तैयारी करें, तैयारी रखें, तब आपको खुशी होगी। न जाने कब बुलावा आ जाए कब का और कब इस दुनिया को बाई बाई करना अलविदा कहना हो जाए, कोई नहीं जानता है। इसलिए सफर आखिर की तैयारी भरपूर रखिए। अकलमंद मुसाफिर वो है जो स्टेशन पे अपने सामान को समेट कर इंतजार करता है या कम अज कम घूमता टहलता लेकिन सामान उसका रेडी रहता है। ये अभी ट्रेन आई कि उसको चलना तैयारी करें। और जानते हैं सबसे बेहतरीन और बेहतरीन तैयारी क्या है? قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى। सबसे बेहतरीन तैयारी यह है। 3 सवालात हैं जो रब ने आपको बता दिए बहुत पहले। और जब इस दुनिया को अलविदा कह करके उस दुनिया में, जिस दुनिया का मैंने अभी बताया आपको, अकीदा इस्लाम ने दिया है, जहां या तो खुशी ही खुशी है और या तो गम ही गम है, तीसरी जिंदगी का या तीसरे माहौल का कोई वहां सवाल ही नहीं पैदा होता। या दोजख है या जन्नत है या जहन्नम है या बहिष्त, बस उसके अलावा तीसरी जिंदगी वहां। 3 सवाल रब ने बताए हैं, उन तीनों के जवाब ठीक ठाक अच्छी तरह से दुरुस्त कर लें। जो आपको जिंदगी छोड़ने से लेकर कब्र में पहुंचने तक का बस वही है फासला, उसके बाद जब दफना करके लोग वापस आएंगे और मुनकर नकीर उस कब्र में आएंगे वो 3 सवाल करेंगे, उसकी तैयारी करें। वो जवाब ही आपकी अगली मंजिल के कामयाबी और नाकामी की जमानत होंगे। जैसा आपका जवाब होगा उसी पर डिपेंड होगा आपका दूसरा मरहला, दूसरी मंजिल का मरहला। वहां सिर्फ आप होंगे, आपकी तन्हाइयां होंगी, ना वहां आपके बाप दादा होंगे, ना आपके बीवी बच्चे होंगे, ना आपके भाई बहन होंगे, ना आपके माँ बाप, कोई नहीं होगा। आप वो मक्कार हैं, वो झूठे हैं, वो अल्लाह दुनिया परस्त हैं, सगाने दुनिया हैं, वो दुनिया के जलील तरीन लोग हैं, वो दुनिया के बदतरीन लोग हैं, बुरे उलमा हैं, जो आपको खामोश, जो आपको ये कहते हैं कि लोगों तुम्हारी कब्र में फलाने बुजुर्ग आएंगे, तुम्हारी कब्र में फलाने बाबा आएंगे और वाकयात बयान करके तुम्हें गुमराहियत के दलदलों में ढकेलते हैं, हलालों को ढकेलते हैं, और तुम बेवकूफ बन गए। सुभान अल्लाह, वाह वाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। बताओ जानने वाला गया, उसने पलट के तुम्हें कोई खबर दी? ये सब मुर्दा परस्त, ये सब विद्यांत और काफिरों और गैर मुस्लिमों के, यहूदियों नसारा के, नसारा के अकीदों के परिस्तार, उसके स्कॉलर्स इस्लाम का नाम देकर इस्लामी स्कॉलर्स बनेंगे, मुफक्किर इस्लाम बनेंगे।
जो तुम्हें ये बेवकूफ बनाने वाला सबक पढ़ाते हैं। कब्र में फलाना मुरीद गया तो फलाने ने आवाज दी या गौसल मदद, तो गौसे पाक आ गए। क्या नाटक बनाया हुआ इस्लाम ने, दीन को बाजीचे अतफाल बच्चों का खिलौना बनाया हुआ जलीलों ने। याद रखो वहां की मार को तुम्हें कोई फर्क के नहीं बताता क्या होता है। ये झूठे शयातीन जो पूरी दुनिया में मस्जिदों मेंबरों और स्टेजों पर बैठ कर तुम्हें उल्लू बनाते हैं और तुम बेवकूफ बने हुए इनके पीछे चलते हैं। ये मक्कार और यार है, ये खबीस है, सगाने दुनिया है। अल्लाह ताला ने हिदायत कर रखा है और आपको भी हमको भी समझ आ रहा है। इनके चक्कर में पड़ना, कोई बौस कोई कुतुब कोई बुजुर्गी कोई बुजुर्गा कोई मुर्गी कोई मुर्गा चढ़ाने वाला कोई नहीं आया रहेगा, ना कोई कुतुब ना कोई अवतार ना कोई नबी ना कोई रसूल। झूठ बोलते हैं, ये झूठ बोलते हैं। सब आपको जवाब पलटना है, सब आपको जवाब देने हैं, ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है। इसलिए इसी दुनिया में इन तीनों सवालों के जवाबों को तैयारी कर। मन रब्बुका, किसकी इबादत करते थे, कौन था तुम्हारा पालनहार, कौन था तुम्हारा रब, इसके सामने से ले करते वो तो पूछे ही जाएंगे। जो हर कंकड़ को पत्थर को भगवान समझते हैं और ईश्वर समझ के, उनका तो हज छोड़ो। ये जो कलमा पढ़ने वाले दरगाह मजार गद्दे हरम चबूतरे नारे नूरे जो लगाते हो तुम या बाज लोग, यही फेल हो जाएंगे, यही फेल हो जाएंगे। वो यहां सुन रहे रट्टा मार करके हम वहां जवाब दे देंगे, वहां रट्टे पट्टे नहीं चलते। वहां आपके दिलों की कैफियात जो दुनिया में थी, दिल में किस कौन सा तुम्हारा महबूब, इससे मुश्किल पूछा हाजत रवा आपने किससे दुआएं करते थे। मन रखो का माँ दीनों का, तुम्हारा दीन क्या था, तुम्हारे अपने घरों के थे, घरों के बनाए हुए मुल्लाओं के मौलवियों के, जिसको तुमने इमाम और मुफक्किर और पता नहीं क्या क्या बना बना के उनके पीछे चलते थे। दीन क्या है, दीन हमारे तुम्हारे बाप की कोई मीरास, दीन वो है जो आसमान से उतरा है, जो हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किताबुल्लाह और सुन्नत तो अपने ईमान और अकीदे को नूर के कुरान और सुन्नत के नूर से जगमगाने वमन नबी है, किसके पीछे चल गए, किसके पीछे थे, किसके पीछे। जुबान से तो नबी अबू तालिब भी कहते थे हाँ आपके आप नबी हैं नबी अभी, लेकिन क्या करें कबीले और खानदान की रस्म और रिवाज और बाप दादाओं का दीन छोड़ते हुए कलेजा लरजता है। मैं आपके दीन पे नहीं आ सकता, मैं जानता हूं कि तुम नबी हो मेरे भतीजे, तुम नबी हो मानते हो, लेकिन अबू तालिब ने कभी आपकी बातों पर अमल, बोलो आज बहुत सारे अबू तालिब की रविश लिए बैठे लोग हैं, नबी है बेटे मोहम्मद रसूलुल्लाह है, मगर मगर हमारे इमाम हैं, हमारे मजहब हैं, हमारे मुफ्ती हमारे फलाने ढिकाने, याद रखो इन्हीं के साथ तुम्हारा जीवन होगा। इन्हीं के साथ तौबा करवाना, ये दीन सवाल अच्छी तरह शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी रहमतुल्लाह अलैह जिनकी दावत और तबलीग से मुमलकत सऊदी अरबिया आज आप देख रहे रोजियां खा रहे हो पी रहे हो कमा रहे, ये उसी बंदे मुजाहिद की दावतों की बरकत है जिसके तौहीद की दावतों की खुशबुओं से खलीज सऊदी अरब का गोशा गोशा महक रहा है। अल्लाह उसकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए, वरना ऐसे दीनों इस्लाम के बिखार हमारे मुल्कों में कम मुफक्किर इस्लाम नहीं है, डरको डरको भर की किताबें लिख लिख के गए, लेकिन घर के कुफ्र को न निकाल सके वो, घर के अंदर जो बे इस्लामी थी उसे भी मुसलमान न बना सके, मर गए न अपनी औलाद को न अपने बीवी को न अपने बच्चों को, क्यों उस दावत में बरकत क्यों नहीं। उसकी वजह यह है कि उस दावत की बुनियाद न इखलास पर है न तौहीद पर है, फलसफे और फिक्र और नजरिए और यही है, इसलिए उस दावत में कोई बरकत। ये चंद छोटी छोटी किताबें लिखकर मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब ने और मोहम्मद बिन सऊद दोनों ने मिलकर आले सऊद और आले शेख
अल्हम्दुलिल्लाह मबलगत सऊदी अरबिया का निर्माण भी हो गया है, कई सौ बरस से चमक रहा है, दमक रहा है, और शयातीन के फरिश्तों के दिलों में, उनकी आंखों में शहतीर की तरह ये बेचारा मुल्क खटक रहा है, मुशरिक और बिदअती के हसद का शिकार, जुल्म का शिकार बना हुआ है। लेकिन इनके ये हसद, इनके ये जुल्म, इनकी ये गालियां, इनके ये बुराइयां, इनकी मुखालफतें इस मुमलकत तौहीद का एक बाल भी बेटा नहीं कर सकती है इंशाअल्लाह तआला, क्योंकि इसकी एहसास बुनियाद तौहीद, और तौहीद ये जन्नत की कुंजी है, जैसे वजू नमाज की कुंजी है। बगैर वजू के तुम जुमा नहीं, तुम ईद नहीं, तुम बकरीद नहीं, रात दिन नमाज़ अदा करो, कभी भी वो नमाज काबिले कबूल हो सकती, बोलो, वजू नहीं। इसी तरह यह वजू सही नहीं, वजू कर रहे हो तुम, मसा नहीं कर रहे, वजू कर रहे हो एक हाथ नहीं धुल रहे, वजू कर रहे हो एक पांव नहीं धुल रहे, वजू कर रहे हो तो वजू कर, बे वजू कर रहे हो भाई, लेकिन सही वजू नहीं कर रहे हो, वैसे वजू नहीं होगा, वजू वैसे करो जैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह अकीदा कहते हो ला इलाहा इल्लल्लाह, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह वैसे पढ़ो जैसे, और उस पर उसके तकाजों को वैसे पूरा करो जैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया और आपके सहाबा ने उसके ऊपर अमल किया। वो कभी या रसूल अल्लाह लब्बैक या रसूल अल्लाह के नारे नहीं लगाते, वो कभी या गौस या ख्वाजा या फला या अल्लाह या ढक्का के नारे नहीं लगाते, वो जंगों में भी होते थे, कभी कोई तारीख का कालिब माई तला नहीं बता सकता कि नबी के बाद भी जो जंगे हुई उन्होंने कभी या रसूल अल्लाह का नाम लगाया। हसन और हुसैन ने कर्बला के मैदान में भी अपने नाना जान का नारा नहीं लगाया, और ये सारी उन्हीं का नारा लगा लगा करके पेट शिकम भर रहे हैं, पेट भर रहे हैं, जहन्नम भर रहे हैं। इसलिए आखिरत जिंदगी से अगर खुशियां निचोड़ना चाहते हैं, खुश रहना चाहते हैं, तो सबसे पहले तैयारी यह है कि आप अपने अकीदे को दुरुस्त कर लें और अपने ईमान को सही कर लें, जगमगा लें उन्हें तौहीद से, अपने रिस्क को हलाल कर लें, हराम खोरी न करें और न ही हराम कारी करें, न हराम खोरी करें न हराम कारी करें, अखलाक को मामला दुरुस्त करें, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल्इबाद का ख्याल रखें, और मजबूती के सहसाद उस पर जब जम जाए तोबा और इस्तिग़फ़ार से अपनी जुबानों को तरोताज़ा हमेशा रखें, अपनी जुबान और अपनी शर्मगाह की हिफाजत करें, गलत इस्तेमाल इसका न करें, और अपने दिल में आरजुओं और हसरतों की मुलाकात के रब के रब से मुलाकात की आरजू और हसरत को अपने दिल के गोशे में उस आग को सुलगाएं और इस गाफिल दिल को जगाएं और उसी रब की फिक्र में धुन में जिक्र में मजबूर रहे, लेकिन दुनिया को साथ ले लेकर के चले, दुनियावी मशागिल दुनियावी कारोबार के साथ साथ ये तमाम सब काम होने चाहिए, ये न भूलें, जिंदगी के जरूरियात को न भूलें, फिर ये सब जवाब का इकट्ठा हो जाएगा, जमा हो जाएगा, और आप ऐसा करने लगेंगे, फिर देखिए जिंदगी कितनी हसीन आपको नजर आती है और जिंदगी कितनी खूबसूरत और कितना लुत्फ और कितना मजा आता है। आप एक बार तजर्बा करके तो देखें, आप इस फार्मूले पर अपना के तो देखें, आपके आपके दिल से मौत का डर, मौत का भय, मौत का खौफ निकल जाएगा हमेशा। यह है तैयारी, हर शख्स अपने अपने गहरान में उतार करके सोचे क्या हमने इस तरह की तैयारी की है। मेरे जो जानते हैं मौत से कौन डरता है, आपको मैं मिसाल दू, बल्कि उससे पहले मौत बताऊं कि मौत से वो डरता है जो दुनिया की जैब जीनत और आराइशों में मस्त आखिरत को भूल गया, अल्लाह को भूल गया, दुनिया की रंगीनियों में खोकर मौत से गाफिल हो जाता है, भूल जाता है, वो आदमी मौत से डरता है। लेकिन जिसके नेहा खाने दिल में, जिसके दिल के गोशे में अल्लाह से मुलाकात की खुशी और आरजू हो, वो कभी मौत से, वो तो ये चाहता है कि कब ये रूह हमारे इस खाकी जिस्म से निकले और मैं मालिक मौला से मुलाकात करूं, और मुलाकात वही शख्स ख्वाहिश रखता है जो उसको हमेशा याद रखता है, और
ऐसी सूरत में मौत से आंखों में आंखें डालकर जीने का मजा आता है। और ये भी ना भूलिए दुनिया, मैं ये दावा नहीं दे रहा हूं कि आप ढोली कमंडली उठा करके जंगल और समंदर की राहों में चले जाए और अल्लाह अल्लाह ना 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 सी दुनिया। मगर मैं अजीजों ये सब उसी वक्त मुमकिन है जब आपकी बुनियादी तैयारी कम अज कम ठीक ठाक हो और आपने टिकट ले रखा हो। आपको पता है कि सफर में हमें ये तमाम सब चीजें दरकार हैं और आपको मालूम बस हो या ट्रेन हो उसमें सबसे ज्यादा डर किस आदमी को लगता है जो बस में बैठा हो ट्रेन में बैठा सफर का सबसे ज्यादा डर किसको लगता है उसमें सबसे ज्यादा डर उसको लगता है जिसने टिकट ही नहीं लिया है। मारे डर के उसकी तो हालत खराब है उसके पास टिकट ही नहीं है कि नहीं बोलो डर रहता है। लेकिन जिसके पास टिकट रहता है वो आदमी बिंदास बेफिकर खबराते लेता सीट पर सोता हुआ खड़ा आता टीटी आया हाँ भाई टिकट लो। जिंदगी से मजा अगर लेना है लुत्फ लेना है तो इस ईमान और अकीदे और अमल और अखलाक का टिकट अपने पास रखो जेब में अच्छा करो बिंदास रहो बेफिक्र रहो कोरोना नहीं 10 करोना आ जाए कोई परवाह नहीं है खुश रहो। जिनका हिसाब व किताब खरबान है बुरा है वही लोग और ज्यादा रहते हैं आपके हिसाब व किताब अच्छे हैं तो आप आगे बढ़िए। तो दोस्तों आइए आखिरी बात कस्बे न भागिए महामारी का रोना बीमारी का रोना ना रोइए। जिसको जाना है उसे जाना है उसकी जिंदगी है वो तुम बचा नहीं सकते उसको और जिसको रहना है उसे कोई मार सकता कोई बीमारी नहीं मार सकती। बस शर्त यह है कि रब ने फरमाया है वो लतुल को बेदी को मेरा तहलुका हिलाका तो तबाही की तरफ अपने खुद को न डालो। अल्लाह के नबी ने फरमाया ए कलहा व तवक्कल पहले बांधो फिर अल्लाह पे भरोसा करो। जो वसाइल और जराए हैं कोरोना वायरस से अल्लाह के लिए अल्लाह के लिए मस्ती न करो बदमाशी न करो। मुसलमानों तुम सबसे बड़े बदमाश हो चुके हो हमारे तुम्हारे मुल्कों के अंदर आज कोरोना समेत राम सवालों को शादी ब्याह दावतें बिरयानियां ओ माँ अभी रमजान है शहर के नाम पर इफ्तार के नाम पर पूरे धमा चौकड़ी मचाया था। क्या हो रहा है अल्लाह के लिए कोरोना वायरस से बचने के लिए ये मास्क हमेशा तुम्हारे जेबों में और तुम्हारी नाकों पे होनी चाहिए। बाहर निकलते हैं हमेशा उस मास्क को अपने बाहर रखो सैनिटाइजर का इस्तेमाल करो लोगों से मुसाफा जरा कुछ दिन के लिए रोक दो सोशल डिस्टेंस रखो दूरियां रखो खुद मिल करके खुद भी छोटे न बैठो अपने बिस्तरे अपने घर में मकान साफ सुथरे रखो नहाओ धो भाई ये मसाइल लो फिर अल्लाह पे भरोसा। बाद लोग कहते हैं ये सब गलत है बाद मौलवी अल्लाह उन्हें हिदायत मस्जिदों के अंदर अगर रोक दिए गए कुछ लम्हों कुछ दिनों के लिए तो इस्लाम और कुफ्र का मसला बना करके उससे लड़ते हैं अल्लाह इन मौलवियों के हिदायत हैवान और जानवरों से भी बदतर होते अकल नहीं बेवकूफों को हमारे मुल्कों के मत एक मामला सऊदी अरबिया के अंदर की दुनिया के अंदर है कोरोना उतनी शोर उतने शराबे आप नहीं सुन रहे जितने ये अपने मुल्कों में बिलखसूस ये इंडिया तो अल्लाह हो बस हक दूर के सब बराबर कर दिए ऐसी धमाचो पड़ी। हमने कहा जुर्म जितना बड़ा होगा ना अल्लाह का अजाब भी उस पर उतना ही बड़ा होगा और अल्लाह के घरों पे कब्जे करो आज तोड़ो और कत्ल करो और खून बहाओ बेगुनाह होगा और जुर्म जाति करो अब बताओ तुमको क्या चाहिए ला दीजिए लाके तुम्हारे सरों में डाला अब चिल्ला रहे बिबला रहे अब लाओ जालिमों को कातिलों को हाकिम बनाओ हुक्मरान बनाओ पता चले अल्लाह ताला सजा देता है याद रखो। मगर फिर सऊदी अरबिया में अल्हम्दुलिल्लाह आप जी रहे हैं यहाँ भी कोरोना है कि नहीं बोलो कहीं शोर शराबा कुछ और इत्मीनान के साथ सब अपने अपने तौर पर परहेज कर रहे हैं सुकून ये तौहीद की का तौहीद की दौलत है तौहीद की मजबूर है ये तौहीद का समरा है फल है अल्हम्दुलिल्लाह सब अपना सुकून से मर रहे जा रहे लेकिन कोई हंगामा कोई शोर और अल्लाह ने सबसे पूरी दुनिया में सबसे कम यही रखी रखा पूरे मुल्क में 1,000 अभी 50 या 40 और हमारे यहाँ तो एक गांव एक शहर में 50,000 है 25,000 है 1,000 हिंदुस्तान की मैं बात कर रहा हूँ
खबरें जो आ रही हैं बड़ी डेंजर बड़ी खतरनाक खबरें आ रही, लोग मैंने कहा जैसी रूह वैसे फरिश्ते, जैसे तेरा खाना वैसे मेरा फातिहा, तो जैसे तेरा अमल अल्लाह वैसे तुम्हें कूटेगा कूटेगा, तौबा बचो अल्लाह की तरफ और तौहीद और सुन्नत को अपनाओ, कोई तुम नहीं जा सकता। और तौहीद है भाई अल्लाह ने तुम्हें दिया, खलास जिंदा से हो बेफिक्र रहो, मरोगे भी तो इंशाअल्लाह जन्नत में जाओ इंशाअल्लाह, खुश रहो जिंदगी से फायदा उठाओ मजा उठाओ, बस अल्लाह ताला हमें और आपको खुश रहने की इस महामारी इस मौत के बहुत सन्नाटों में इन तारीखों में अल्लाह हमें खुशियों की रोशनियां अता फरमाए, हमारे दिलों को अल्लाह खुश रखे और हमें तौहीद और सुन्नत की खुशबुओं से मालामाल फरमाए और अल्लाह हमारी जिंदगी को मुअत्तर बनाए, मरे तो हम जन्नत में जाएं, अल्लाह तबारक दोजख से हमारी और हमारे माँ बाप को हमारे दोस्त अहबाब ऐजा कर बाल बच्चों की गर्दनों को अल्लाह आजाद फरमाए, जो मर चुके हैं बार इलाह उन्हें करवट कर जन्नत नसीब फरमा और जो जिंदा हैं अल्लाह उनकी हिफाजत फरमा, अल्लाह उनकी हिफाजत फरमा, अल्लाह उनके ऊपर रहम करम गुजारिश फरमा मौला, अल्लाह जो गरीब है उन्हें मालदार बना दे, जो मालदार है तेरी राह में सदका और खैरात करने वाला बना दे, रमजान मुबारक के इस घड़ी में मेरे अजीजों असर के बाद से लेकर मगरिब तक एक तो जुमा दूसरे रमजान तीसरे इफ्तार, मैं आपको नसीहत करता हूँ कि असर और मगरिब के बीच का जो वक्त है कबूलियत का वक्त है, अल्लाह के लिए अल्लाह से दुआ करना, अपने लिए पूरी दुनिया की बशरियत के लिए इंसानियत के लिए सारे इंसानों को तू निजात दे, अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला हम सबको खुशियां नसीब फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन, बारक अल्लाहु लना व लकुम फिल फाज़िलीन व नफ़अनि व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्र हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीमुन मलिकुन बर्रूफ। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان والإحسان والتالي القرب، وينهى عن الفحشاء والمنكر واللغو يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى اعلى وهو الغفور الرحيم.